इस फॉर्म में काट कर लेता हूँ। इसको आपने इस फॉर्म में काटना है। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। इसकी हम साइडों को काट लेंगे। इसका जो अंदर वाला पीस है उसको हम छोड़ देंगे, क्योंकि वो हार्ड होता है, वो जल्दी गलता नहीं है। इसके हम छोटे छोटे स्लाइस बना लेंगे। ये मैंने ब्रीक स्लाइस बना ली है। और ये अंदर वाला जो हार्ड पार्ट था इसका सख्त, ये पेट के लिए ठीक नहीं होता, ये मैंने रिमूव कर दिया है। प्याज मैंने इस फॉर्म में काट लिया। थोड़ा सॉफ्ट करेंगे। वेजिटेबल का कलर दिखेगा कितना खूबसूरत माशाल्लाह। अब मैं इसमें ये 1 टीस्पून जो है वो काली मिर्च, क्योंकि मैं दो प्लेट बना रहा हूँ, इस हिसाब से मैं इसको ऐड कर रहा हूँ। 1 चम्मच नमक का, हाफ टी स्पून कलौंजी, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया कि मुआ के अलावा हर बीमारी के शिफा है। 2 चम्मच चिली सॉस के, 2 चम्मच सोया सॉस के, ये मैं ऐड करने लगा हूँ। अच्छे से मिक्स कर लें। फाइनल लुक की तरफ ज़बरदस्त कलर आया इसका। इसको आपने ज़रूर ट्राई करना है। ये बाहर से बहुत कॉस्टली है और चीज़ें भी साफ़ नहीं होती। ये देखिएगा माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त।